हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। मैं आया था वासी काम करने के लिए, तो यहाँ वासी आया, वासी से किसी तरह खाना वाना बना के आया सोचा किचन पर काम करने। ये खाना बना का किचन कर रहे खत्म हो गया उधर जहाँ काम करना था। और चाबी नहीं है वहाँ का, चाबी बोला कि आज नहीं मिलेगा, आज छुट्टी है, इसलिए खाना में चाबी नहीं मिलेगा। इसलिए चाबी ना होने का कारण मेरे को जाना पड़ेगा घर जाने के लिए मेरे को पकड़ना पड़ेगा ट्रेन। और ट्रेन लगा, आज संडे है, संडे को मेगा ब्लॉक रहता है, तो इधर आप मेगा ब्लॉक देख सकते हैं। कोई भी ट्रेन नहीं लगा है, इधर लोग वेट कर रहे हैं ट्रेन का। अब आएगा तो ठीक है, नहीं तो वेट करना पड़ेगा 4 बजे तक, इधर ही मेरे को रहना पड़ेगा। अभी इसी ट्रेन से आया हूँ।